नोटिस किया है कि जब हम छींकते हैं हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं? क्यों? क्या आपने कभी सोचा है हम आंखें खोल के छींक क्यों नहीं पाते हैं? क्या होगा अगर आंखें खुली रहे? क्या आपने कभी सोचा है हम आंखें खोल के छींक क्यों नहीं पाते हैं? क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब हम छींकते हैं हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं? क्यों? क्या होगा अगर आंखें खुली रहे? आज सच्चाई जानकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल छींक कोई साधारण चीज नहीं है, ये आपका शरीर का हाई प्रेशर रिएक्शन है। जब आपके नाक में धूल, वायरस या कोई भी इरिटेंट जाता है तो शरीर एक पावरफुल ब्लास्ट करता है। इसी को स्नीज कहते हैं और ये ब्लास्ट होता है लगभग 160 किलोमीटर की स्पीड से। जब जबरदस्त प्रेशर के कारण आपका शरीर खुद आपकी आंखों की सुरक्षा कर रहा होता है, तो हमारी आंखों का नाक के बीच में कुछ छोटे छोटे नर्व कनेक्शन होते हैं। जैसे ही स्नीज ट्रिगर होता है, ये नर्व एक रिफ्लेक्स एक्टिव कर देता है और आंख खुद भी खुद बंद हो जाती है। इसे कहते हैं स्नीज रिफ्लेक्स। अब सवाल ये है, क्या छींकते समय अगर आंखें खुली रहे तो आंख बाहर उछल सकती है? बहुत लोग यही मानते हैं, पर ये पूरी तरह मिथ है। आंखें बाहर नहीं आती, लेकिन खुली आंखों में प्रेशर पड़ सकता है, इरिटेशन हो सकती है और हल्की डैमेज भी हो सकती है, क्योंकि हवा बहुत तेज निकलती है। और सबसे मजेदार बात, कुछ लोग प्रैक्टिस के जरिए आंखें खुली रख सकते हैं, लेकिन 95% लोग इसे कंट्रोल नहीं कर पाते, क्योंकि ये बॉडी का ऑटोमेटिक सेफ्टी मैकेनिज्म है। अगली बार जब आप छींके और आपकी आंखें बंद हो तो समझ जाइए आपका शरीर आपकी रक्षा कर रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट में बताइए कि आप छींकते समय आंखें खुली रख सकते हैं।